एक घने जंगल में एक शानदार दरख्त खड़ा था। इसकी शाखें दूर दूर तक फैली हुई थीं, जो हर आने वाले को साया और सुकून फराहम करती थीं। एक दिन एक नन्हा लड़का जंगल में आया। इसकी आंखें हैरत और खुशी से चमक रही थीं। इसने दरख्त को देखा और भागकर उसके करीब पहुंच गया। दरख्त ने अपनी मोहब्बत भरे लहजे में कहा, हेलो छोटे दोस्त, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? लड़का खुशी से तालियां बजाने लगा। हाँ, क्या मैं तुम्हारे साथ खेल सकता हूँ? इस दिन के बाद लड़का हर रोज दरख्त के पास आता। वो इसकी शाखों पर चढ़ता, उन पर झूलता और थकने के बाद उसके साए में आराम करता। दरख्त लड़के से बेहद मोहब्बत करता और खुशी से इसे सब कुछ देता। वक्त गुजरता गया और लड़का बड़ा हो गया। एक दिन वो दरख्त के पास आया, मगर उसके चेहरे पर उदासी थी। मेरे दोस्त, क्या हुआ? दरख्त ने पूछा। मैं अब बच्चा नहीं हूँ, मुझे अपनी जिंदगी बनाने के लिए पैसों की जरूरत है, लड़के ने कहा। दरख्त ने कुछ देर सोचा और कहा, मेरे सेब ले लो, उन्हें बीच कर पैसे कमा लो। लड़के ने जल्दी से सेब इकट्ठे किए और चला गया, ये वादा करते हुए कि वो दोबारा आएगा। दरख्त ने इंतजार किया, मगर लड़का बहुत अरसे तक वापस नहीं आया। कई साल गुजर गए। एक दिन लड़का, जो अब जवान आदमी बन चुका था, वापस आया। दरख्त इसे देखकर बहुत खुश हुआ। आओ मेरी शाखों पर चढ़ो और मेरे साए में आराम करो, दरख्त ने कहा। मगर आदमी ने सर हिलाया और कहा, मुझे एक घर चाहिए जहां मैं अपने खानदान के साथ रह सकूं। दरख्त ने जवाब दिया, मेरी शाखें काट लो, उनसे अपना घर बना लो। आदमी ने दरख्त की बात मानी और शाखें काट कर चला गया। दरख्त अपने दोस्त की मदद करके खुश था, मगर वो अकेला रह गया। कई साल गुजर गए। लड़का, जो अब बूढ़ा आदमी बन चुका था, दोबारा आया। दरख्त, जो अब सिर्फ एक टेविंटे रह गया था, इसे फौरन पहचान गया। मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं बचा, न सेब, न शाखें, न साया, वो दरख्त ने अफसुर्दगी से कहा। बूढ़े आदमी ने मुस्कुरा कर कहा, अब मुझे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ आराम के लिए एक जगह चाहिए। दरख्त ने कहा, आओ मेरे टेविंटे पर बैठ जाओ। आदमी बैठ गया और दरख्त फिर खुश हो गया। कहानी का सबक, सच्ची दोस्ती बेगरज होती है। एक हकीकी दोस्त बगैर किसी तवक्को के कुर्बानी देता है। लेकिन ये कहानी हमें शुक्रगुजारी और उन लोगों की कदर करने का सबक भी देती है जो हमारी परवाह करते हैं। रिश्ते मोहब्बत और ख्याल रखने से परवान चढ़ते हैं।